नारी गौरव सम्मान कार्यक्रम में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। एसोसिएट विद एक्जोटिक वेब इंडिया डिजिटल चैनल विश्व महिला दिवस अंतर्गत ये कार्यक्रम का आयोजन हमने किया है और सूरत की 68 वुमन्स जो जिन्होंने अलग अलग क्षेत्र में कुछ ना कुछ प्रदान किया हुआ है, ऐसी महिलाओं का आज यहाँ पे सम्मान का कार्यक्रम होगा। लेकिन उससे पहले हम गणेश वंदना करते हैं, क्योंकि कोई भी कार्यक्रम की शुरुआत हम भगवान से करते हैं, भगवान की प्रार्थना करते हैं। तो खड़ा ग्रुप विजेशा खातीवाला एंड हेलिना डबूवाला के द्वारा हम गणेश वंदना करते हैं। थैंक यू। स्टेज पे ही रहिए आप, क्योंकि आपका भी सम्मान जरूरी है। प्लीज स्टेज पे ही रहिए आप भी।
मैं विक्रम भाई को स्टेज पे आमंत्रित करती हूँ, जो हमारे सिद्धांत लाइन के ऑनर है। प्लीज विक्रम जी, आप स्टेज पे आइए। विक्रम भाई के साथ मैं भी जुड़ूंगी, हम इनका सम्मान करते हैं। कृपा का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए और आज हमारे ये शो को सहारने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी मैं सिद्धांत लाइन से विक्रम भाई को स्टेज पे आमंत्रित करती हूँ। विक्रम भाई प्लीज स्टेज पे आइए। जो आज के हमारे इस प्रोग्राम के मतलब स्पॉन्सर कहे या सपोर्टर कहे जो भी है, हमेशा हमें सपोर्ट करते हैं और हमारे चैनल को भी बहुत सारा सपोर्ट करते हैं। इनका जो प्रोडक्ट है वो है सिद्धांत लाइन पीने का चूना, जो उनके बारे में दो लाइन आपको कहेंगे वो माइक। विश्व महिला दिवस में तमाम लेडीज वाले खूब खूब शुभेच्छा। आम अमारो काम जे छे ते लिक्विड कैल्शियम बनावानो छे अने साथे जेटली सेवा थे ई सेवा पण अमे करता रहीए छे अवारनवार। लिक्विड कैल्शियम विषय बे शब्द तमने कहीश के लिक्विड कैल्शियम शा माटे जरूरी छे। अपना शरीर ने दररोज माटे 1000 थी 1200 मिलीग्राम गुजराती में चाले ना, हाँ 1000 थी 1200 मिलीग्राम ने कैल्शियम की जरूर होय छे, जे अत्यारे रूटीन नी अंदर कोई पण व्यक्ति ने 700 थी 800 मिलीग्राम कैल्शियम ज मळे छे। ज्यारे अपना बॉडी नी रिक्वायरमेंट छे 1000 थी 1200 मिलीग्राम અને કેલ્શિયમને બોડીની અંદર ડિઝોલ્વ કરવા માટે વિટામિન D3 ની રિક્વાયરમેન્ટ હોય છે, એટલે કે સવારનો જે તડકો હોય છે 1 કલાકનો તડકો કમ્પલસરી બોડીને મળે તો જ આપણા શરીરની અંદર કેલ્શિયમ ડિઝોલ્વ થાય, નહીતર ના થાય। અને લેટેસ્ટમાં 3 વર્ષ થયા, 3 વર્ષ એક રિસર્ચ થયું છે કે મેગ્નેશિયમનો બોડીની અંદર એવો રોલ છે કે જેટલો પણ બોડીની અંદર કેલ્શિયમ આવે છે મેક્સિમમ કેલ્શિયમ આપણને ડેરી પ્રોડક્ટમાંથી મળતું હોય છે, પણ અત્યારે ઘણા લોકો દૂધ જ પીતા નથી અને બીજી વસ્તુમાંથી એટલું કેલ્શિયમ મળતું નથી। તો મેગ્નેશિયમ જે છે એ મેગ્નેશિયમનો બોડીમાં એવો રોલ છે કે બોનની અંદર 95% કેલ્શિયમ હોય છે અને બ્લડની અંદર 5% કેલ્શિયમ હોય છે। તો જ્યારે આપણા શરીરની અંદર મેગ્નેશિયમ નથી હોતો તો આ કન્ડિશનમાં એવું થાય છે કે જેટલો પણ કેલ્શિયમ આવશે એ મેજોરિટી બ્લડમાં જશે અને બોનની અંદર કેલ્શિયમ જશે ને, એટલે બોનની અંદર કેલ્શિયમની ડેફિશિયન્સી ઊભી થશે અને બ્લડમાં એક્સેસ કેલ્શિયમ થઈ જશે, તો જેનાથી બનતું એવું હોય છે કે કિડની સ્ટોન જેવી તકલીફો ઊભી થતી હોય છે અને હડકા ખોખલા થતા જાય અને શરીરની જેટલી પણ આપણા શરીરની જેટલી પણ મૂવમેન્ટ છે જેટલી પ્રક્રિયાઓ છે એ બધા માટે કેલ્શિયમ ખૂબ જ મહત્વનું છે। તો અમે લિક્વિડ કેલ્શિયમ તરીકે એક બોટલ 10 ml બનાવી છે જે 1 મહિનો સુધી ચાલે છે અને એ આપણા શરીરની જરૂરિયાત પ્રમાણે કેલ્શિયમ દરરોજ માટે પૂરું પાડે છે અને કેલ્શિયમ ડેરી પ્રોડક્ટમાંથી મળે છે પણ ડેરી પ્રોડક્ટ લેતા નથી, એના ઓપ્શનમાં આ એક અમે ઓપ્શન લિક્વિડ કેલ્શિયમનો બનાવ્યો છે
અને એ શા માટે પીવું છે, કેમ કે 40 વર્ષની એજ પછી શરીરની અંદર કેલ્શિયમ બનતું જ નથી, તો આ કન્ડિશનની અંદર આપણે કોઈ પણ સપ્લિમેન્ટની જરૂર પડતી હોય છે. અને સપ્લિમેન્ટ તરીકે જો આપણે લેવું જોઈએ તો બે જ ઓપ્શન છે, કાં તો અમારું લિક્વિડ કેલ્શિયમ છે અથવા તો કેલ્શિયમની ટેબ્લેટ છે. બીજો કોઈ ઓપ્શન હાલ અમને લોકોને તો ધ્યાનમાં નથી, પણ અત્યારે જે રીતનું ફૂડ છે એના હિસાબથી આપણે ડેલી માટે જેને કોઈને તકલીફ હોય કે તકલીફ ન હોય પ્રોટીનમાં કેલ્શિયમની રિક્વાયરમેન્ટ પ્રમાણે લેવું હોય જોઈએ. અને જે મેં તમને કીધું કે 2.5 થી 3 વર્ષ પહેલાં જે રિસર્ચ થયું મેગ્નેશિયમનું, એ મેગ્નેશિયમ આપણને જે આરો વોટરની અંદર વેસ્ટેજ વોટર કાઢી નાખીએ છીએ એની અંદર મિનરલ્સ જે કહીએ એમાં મેગ્નેશિયમ હોય છે, જેને આપણે TDS અને SHAR કહીને કાઢી નાખીએ છીએ. પણ જ્યારે તમે કોઈ પણ ડેરી પ્રોડક્ટ કે કોઈ પણ કેલ્શિયમની ટેબ્લેટ કે લિક્વિડ કેલ્શિયમ જ્યારે લ્યો છો એ બોડીની અંદર, ત્યારે જ કામનું છે કે જ્યારે તમારા શરીરની અંદર પૂરતું મેગ્નેશિયમ હોય. એટલે મેગ્નેશિયમ પણ અમે બોટલમાં ઇન્ક્લુડ કર્યું છે, વિટામિન D3 પણ આમાં નાખી દીધું છે અને કેલ્શિયમ પણ આની અંદર ઇન્ક્લુડ છે. તો આ આખે આખો એક કોમ્બો અમે આવો માર્કેટમાં લઈને આવ્યા છીએ અને એનું આમ અમારા 22 વર્ષથી આ બિઝનેસના આ વસ્તુ જે નવી પ્રોડક્ટ બનાવી એનો અત્યારે 1.5 વર્ષ થયું છે. અને અમે સાયણ ખાતે અહીંયા 2.5 લાખ સ્ક્વેર ફીટમાં એક ઓટોમેશન પ્લાન્ટ બનાવ્યો છે કે હવે આની અંદર USFDA એપ્રુવ છે, ઇવન FSSAI એપ્રુવ છે, GMP છે, ISO છે. આ આખી ઇન્ડિયાની અંદર કેટેગરી જ નહોતી બની લિક્વિડ કેલ્શિયમ માટે, જે આખી અમે ગવર્મેન્ટની અંદર કમિટીઓ બેસાડીને એપ્રુવ કરાવીને નવું લઈને આવ્યા છે. તો અચૂક એક વખત આને તમારે જે કોઈને કંઈ પણ તકલીફ હોય તો ટ્રાય કરવી જોઈએ. અને ધન્યવાદ. થેન્ક યુ વિક્રમભાઈ. હવે આપણે સન્માનનો કાર્યક્રમ શરૂ કરીએ. વિક્રમભાઈને અહીંયા જ ઉપસ્થિત રહેવા માટે વિનંતી. હવે આપણે સન્માનનો કાર્યક્રમ શરૂ કરીએ, કારણ કે ઘણા બધા વુમન્સને બીજી જગ્યા ઉપર પણ જવાનું છે, તો આપણે વધુ સમય ન લેતા જે આપણો કાર્યક્રમ છે એ આપણે શરૂ કરી દઈએ. તો સૌથી પહેલાં હું આમંત્રિત કરીશ નિમિષાબેન પારેખને, જેઓ મહેંદી કલ્ચરના ઓનર છે અને આખા વર્લ્ડમાં એમ કહેવા જઈએ તો મહેંદી મૂકવા જાય છે. અને મહેંદીના ખૂબ મોટા આર્ટિસ્ટ કહેવાય એવા સુરતના આર્ટિસ્ટ નિમિષા પારેખ, આપણે તાળીઓથી તેમનું સન્માન અને સ્વાગત કરીએ. બીજા ઘણા બધા સ્પોન્સર્સ છે, ધરતી ડિટર્જન, એમ્બેલિયા સલૂન, આ બધા સ્પોન્સર તરફથી તમને અમે ગિફ્ટ હેમ્પર પણ આપી રહ્યા છે કે જેથી કરીને તમે અમને વર્ષો વર્ષો યાદ રાખો. થેન્ક યુ સો મચ. તો હવે આપણે સન્માન કરીશું બ્રહ્મા કુમારીથી જે આવ્યા છે, BK સુનિતા દીદી, જેઓને નેશનલ એન્ડ ઇન્ટરનેશનલ જીકો એવોર્ડ મિલા હૈ, રાજયોગિની BK સુનિતા દીદી, ઉનકા હમ સન્માન કરને જા રહે હૈ. વેલકમ મેમ. Thank you.
शांति। एक बार सभी बोले ओम शांति। आप सभी को इंटरनेशनल वुमेन्स डे की बहुत बहुत हार्दिक बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो। और सबसे पहले मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगी सिद्धांत लाइम और एक्सोटिक वेब दोनों का, जो आपने यहाँ पर मुझे बुलाया सम्मान के लिए और कुछ दो शब्द बोलने के लिए भी अनुमति दी। इसके लिए बहुत बहुत थैंक्स। आज जो कुछ भी परमात्मा ने हमें दिया है, तो सबसे पहले हम आभार व्यक्त करते हैं उस परमपिता परमात्मा का कि आज हम जो भी है वो उन्हीं की शक्ति के कारण है, उन्हीं के ज्ञान के कारण है, उन्हीं के जो भी पावर्स हमें मिले हैं उसके कारण आज हम हैं। साथ साथ हम कहते हैं कि नारी प्रथम गुरु है, तो हम हमारी मातृशक्ति, हमारे माता पिता जिन्होंने हमें जन्म दिया, आज हम उनका भी आभार व्यक्त करते हैं। साथ साथ मैं अपने जीवन के लिए हमारे ब्रह्मा कुमारी के, जो हमारे दादियां हैं, जो हमारे वरिष्ठ भाई बहने हैं, पूरे समस्त ब्रह्मा कुमारी का परिवार है, और साथ में जो मेरा लौकिक परिवार, मेरी बहन भी यहाँ बैठे हैं संगीता बहन, और जो लौकिक में ललित भाई हैं, मैं सभी का आभार व्यक्त करती हूँ कि आज के इस दिन में जो नारी गौरव सम्मान प्राप्त हो रहा है उसके पीछे सभी का बहुत बहुत बड़ा हाथ है। नारी इंटरनेशनल वुमेन्स डे में एक नारीत्व दर्शन, जो गीत आप सुन रहे थे अभी और जो ये बसता रहेगा, वो नारीत्व दर्शन, नारी को नहीं नारीत्व को देखिए एक वैचारिक क्रांति, ये 13 एपिसोड का एक फिल्म बनवाया था हम रमा कुमारी से, जिसमें एक कंसेप्ट और डायरेक्टर बनने का मुझे प्राप्त हुआ, और इसको बेस्ट कंसेप्ट एकेडमी अवार्ड फिल्म गुजरात के फिल्म फेस्टिवल में हुआ था। इसमें एक मुख्य संदेश यही है कि हम नर की के लिए नर की होड़ ना करें। नारी में अपनी नारीत्व है, नारी की अपनी शक्तियां हैं, अपने गुण हैं, तो हम उन गुणों को, उन शक्तियों का ही विकास करें, उन पे फोकस करें, उनको बढ़ाएं, दूसरों की होड़ में ना जाएं। और ये नारीत्व गुण और नारीत्व शक्तियां जो है वो हर नर के लिए भी जरूरी है, क्योंकि आज हम देखते हैं कि एक अच्छा आदर्श लीडर जो है वो तब बनता है जब उसके अंदर एक कैरिंग के गुण हो, एक पालना के संस्कार हो, जो एक नारीत्व का गुण है। इसीलिए नर को भी हम जेंटलमैन कहते हैं, है ना, जेंटल एक नारीत्व गुण है। तो इस विमेंस डे पे इस नारी को सशक्त करने का ही दिन नहीं है, लेकिन हमें ये याद दिलाता है कि जैसे नरेंद्र मोदी जी ने आजकल ये एम्पावरमेंट का चेंज कर दिया है कि विमेन एम्पावरमेंट नहीं, विमेन लेड एम्पावरमेंट, क्योंकि विमेन ऑलरेडी लीडर्स वो हैं हर क्षेत्र में, तो उस लीडर्स में उस नारीत्व शक्ति का एम्पावरमेंट हो, जो नर के अंदर भी वो शक्ति का एम्पावर हो, वो बहुत जरूरी है। एक बहुत अच्छी बात है कि स्त्री शब्द हम जब कहते हैं तो उसको इंग्लिश में जब लिखते हैं एस ट्री टी आर डबल ई, तो उसमें आता है ट्री, ट्री अर्थात वृक्ष। तो नारी एक ऐसा वृक्ष है जिसका जड़, जिसकी रूट्स, एस स्टैंड्स फॉर स्पिरिचुअलिटी। हमारे भारत का भी एक यूएसपी है, वो है स्पिरिचुअलिटी। तो हमारा फाउंडेशन जीवन का है स्पिरिचुअलिटी, क्योंकि हम स्पिरिचुअल बींग्स हैं इन अ ह्यूमन बॉडी। तो स्त्री अर्थात एक ऐसा वृक्ष, एक ऐसी ट्री जिसका रूट स्पिरिचुअलिटी है, और स्पिरिचुअलिटी अर्थात इनर फोकस है, बाहर नहीं है। तो जितना हम आंतरिक फोकस रहेंगे, जितना हम अपने भीतर जा करके भीतर के हमारे जो गुण और शक्तियों पे फोकस करेंगे, तो जो बाहर के सर्कल ऑफ कंडीशंस है जो हमारे कंट्रोल पे नहीं है, उसका प्रभाव ऑटोमेटिकली कम होता जाएगा। आज हम क्या करते हैं कि बाहर का जो सर्कल ऑफ कंडीशन है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और उसके ऊपर डिपेंडेंट हो गए हैं। लेकिन याद रखें कि रियल इंडिपेंडेंस है इन प्लस डिपेंडेंट, अर्थात अंदर में जो हमारी गुण और शक्तियां हैं उस पे डिपेंडेंट। जितना उस पे डिपेंडेंट रहेंगे उतना हमारा अंदर से एम्पावरमेंट होगा, और जितना हम अंदर से एम्पावर्ड होंगे तो हम एक एनेबल्ड और एक वो कहते हैं ना कि एक पावरफुल दुनिया भी हम कर पाएंगे, क्योंकि जैसा संस्कार होगा वैसा संसार होगा। दूसरा, ये जो आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे 2020 है उसका थीम है जेंडर इक्वालिटी।
अब जेंडर इक्वालिटी हम देखेंगे तो अगर बाहर से एक्सटर्नल वे से देखेंगे तो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं और वो डिफरेंसेस हम खत्म नहीं कर सकते हैं, लेकिन वही बात को हम भीतर जा करके देखें तो अगर गुणों को शक्तियों पे कंसंट्रेट करेंगे तो वहाँ पे हम इक्वालिटी ला सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे हम सभी आत्माएं एक परमात्मा की संतान हैं और हम सभी आत्माओं के अंदर शांति, पवित्रता, प्रेम, आनंद, शक्ति, ये गुण है जो इक्वल मात्रा में परमात्मा ने हमें दिया है, और उन गुण और शक्तियों का विकास करेंगे तो जेंडर इक्वालिटी स्वतः ही आ जाएगी। इसी संदेश के साथ मैं अब यहाँ पे आप सभी को फिर से एक बार इंटरनेशनल वुमेंस डे की बहुत बहुत हार्दिक बधाई देती हूँ और एक्सोटिक वेब और सिद्धांत लैब को बहुत बहुत थैंक्स कहती हूँ। थैंक यू। ओम शांति। थैंक यू मैम। ओम शांति। अभी हम करेंगे नाजिया सेठ जी का सम्मान, जो है पावर लिफ्टिंग में 80 केजी इन्होंने बेंच प्रेस किया है और सूरत की एक फर्स्ट मतलब महिला है, गुजरात से गई हुई थी और उनका मतलब वो कम्युनिटी में भी मुस्लिम है, हम कहा जाए तो मुस्लिम कम्युनिटी में ये सब अलाउड नहीं होता है, पर इन्होंने उनकी फैमिली के साथ सपोर्ट के साथ ये जो स्पोर्ट्स में अपना नाम कमाया है, गोल्ड मेडलिस्ट है वो। प्लीज़ मैं उनको आमंत्रित करती हूँ नाजिया सेठ जी को। प्लीज़ विक्रम जी को भी करने के लिए यहाँ पर अपना कीमती समय हमें दिया। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी आप यहाँ पे आए, क्योंकि उनको अभी एक और कंपटीशन में बड़ौदा के लिए निकलना था, तो थैंक यू सो मच आप आए यहाँ पे। सिद्धार्थ लाइफ एंड एक्सोटिक वेबीडिया प्रेजेंट्स नारी गौरव सम्मान, मैं फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ, क्योंकि अभी अभी बहुत सारे लोग वापस जुड़े हैं, तो सभी का एक साथ मैं सम्मान करती हूँ यहाँ से, और यहाँ स्टेज पे तो सबको बुला ही रही हूँ, और अभी मैं बुलाना चाहूँगी तस्नीम मोरकस जी को। तस्नीम जी आइए प्लीज़। वेलकम। तस्नीम जी एक ट्रेनर एंड स्पिरिचुअल कोच है सीक्रेट स्टेप्स से, जो पार्किंग होटल के अंदर जो मनी वर्कशॉप होता है, बहुत सारे मतलब ऐसे वर्कशॉप होते हैं जो अपने रिलेटेड होते हैं, फैमिली रिलेटेड होते हैं, तो ये मैं करती है बुरा चाहे कि इसमें से किसी को पता हो ना हो, तो आज हमारे द्वारा आप सबको पता चलेगा कि ये क्या काम करती है। आप सबको जो भी यहाँ पे आए हुए हैं आज सब सोशल मीडिया पर हैं,
तो सभी लोग एक दूसरे को सोशल मीडिया पे फॉलो भी कर सकते हैं, उनमें से बहुत कुछ मिलेगा। लोपा दरबार, लोपा जी प्लीज आइए। नारी गौरव महिला सम्मान, मैं रश्मिका बेन पटेल को आमंत्रित करती हूँ, जो हमारे सूरत की सांस्कृतिक चेयरमैन है सूरत महानगर पालिका की। वेलकम मैम। सिद्धार्थ लाइव प्राइवेट लिमिटेड द्वारा आयोजित आजना महिला दिन पूर्व संध्याए उपस्थित विविध क्षेत्र में कई ने कई योगदान आपवाणी बहनों अँ पधारी है। दरेक पोताना क्षेत्र में कईक ने कई सूरत नाम और गुजरात नाम रोशन करे ये दरेक बहनों ने मारा तरफ थी विश्व महिला दिन निमित्ते हार्दिक शुभकामना। यामिनी बेन जी रीते कार्यक्रम कर रहा है, कारण के कोई संस्थाओं कार्यक्रम योजती हुए पर व्यक्तिगत एकला हाथी आवा कार्यक्रमों ने आटली बड़ी नारी शक्ति ने अँ एकत्रित करने एमने जाए। बधाने फरीवार महिला दिन की खूब खूब शुभेच्छा। थैंक यू। अभी मैं वंदना भट्टाचार्य जी को आमंत्रित करती हूँ, जो फैशन इंडस्ट्री में बहुत बड़ा उनका नाम है। Thank you.
A very good evening to all the wonderful ladies who have gathered here today. सबको मैं आज महिला दिन के इस इम्पोर्टेंट अवसर पर सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि आप हर एक व्यक्ति बहुत विशिष्ट हैं और आप अपने काम में बहुत मेहनत से आगे आए हैं. एंड वी अप्रिशिएट ऑल ऑफ यू. एंड आई फील कि अब वो वक्त आ गया है जब हमें सिर्फ अपने रास्ते में ही नहीं चलना है, हमें एक दूसरे के साथ चलना है. तो लेट अस ऑल होल्ड हैंड्स, विच इज़ वेरी इम्पोर्टेंट इन टूडेज वर्क. All of you are doing well in your fields. I know many of you who are here. Maybe I may just miss out one or two people that I don't know. And I really follow all of you on social media. You will always find my likes and appreciation because every woman who has made it big or has made a little recognition in this world has done it with double hard work. मैं double hard work इसलिए बोलती हूँ because for a woman it is her work, her family, her children, her husband and everything. So she has to take care of so many things and still यदि आपने अपने लिए एक जगह बनाया है तो वो definitely सराहनीय है. And I think we all should clap for ourselves for all the hard work that we have done to be where we are today. मैं सिद्धांत लाइन को थैंक्स कहना चाहूँगी फॉर द अप्रिसिएशन एंड टू एग्जॉटिक वेब मीडिया. एग्जॉटिक वेब मीडिया के बारे में मैं दो शब्द कहना चाहूँगी, खास यामिनी जी के लिए, बिकॉज आई हैव नोन हर फॉर मेनी ईयर्स एंड आई नो द हार्ड वर्क दैट शी हैज़ बीन डूइंग. And she's doing hard work in a line जिसमें कोई है ही नहीं आज तक शायद वेब मीडिया का कॉन्सेप्ट और इन सूरत, और उसमें एक महिला इतनी आगे आकर काम कर रही है. एंड आई थिंक यू डेफिनेटली नीड ग्रेट अप्रिसिएशन यामिनी फॉर द वर्क दैट यू आर डूइंग एंड वी आर रियली वेरी प्राउड ऑफ यू. थैंक यू मैम. थैंक यू. थैंक यू वंस अगेन टू यू एंड टू यू फॉर इन्वाइटिंग अस हियर. For making us feel important. Thank you so much. Ji ma'am, thank you. Next, मैं Swati Sethwala जी का सम्मान हम करेंगे, जो वो भी बिजनेस वूमन है, उनका इलेक्ट्रॉनिक का शोरूम है. चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी वो सेक्रेटरी है, एक्स सेक्रेटरी है. Hello, happy Women's Day to all. Thank you so much, Yamini Ben, Exotic Web Media channel na ane amara chamber na member chhe to. Itle emne to khas thank you kevu joiye. તેમાં જ્યાં સિદ્ધાંત ચૂના, સિદ્ધાંત લાઈન ચૂના મેં પણ ખાધો છે અને હું ખાઈ રહી છું, બહુ સરસ છે. અને એમને પણ થેન્ક યુ. મારે કહેવાનું એવું છે કે વુમન્સ ડે માટે એક સશક્ત નારી જ એક મહિલાને સશક્ત બનાવે. એટલે સશક્ત નારીનું ઉદાહરણ આપણા યામિની બેન છે. અને આપણને બધાને જે નવા જે છે કેમ એ મહિલાને સશક્ત બનાવે છે. આજે અહીંયાથી આપણે અવોર્ડ લઈને જઈશું ને તો આપણને એવું થશે કે આપણે જે કામ કરી રહ્યા છે ને તેનાથી વધારે કામ કરીશું. એવું કરશું કે નહીં આપણે બધા? તો એક વાર યામિનીભાઈ માટે જોરદાર તાળી થઈ જાય. થેન્ક યુ સો મચ. થેન્ક યુ સ્વાતિજી. બધા જ મારા માટે બોલશે તો હું આજે જાડી થઈ જઈશ. પણ થેન્ક યુ સો મચ. આ બધાનો સપોર્ટ મને ખૂબ મળી રહ્યો છે અને મળે છે હંમેશા. એના માટે હું ફરીથી આપ સૌનો આભાર માનું છું અને થેન્ક યુ સો મચ. હવે હું આમંત્રિત કરું છું મીનાક્ષીબેન દેસાઈ, જો એજ્યુકેશન ફિલ્ડમાં લગભગ ખૂબ લાંબા સમયથી તેઓ કાર્યરત છે. હાલમાં તેઓ રિટાયર થઈ ગયા છે, પણ મીનાક્ષીબેનને આપણે ભૂલી નથી શકતા, મીનાક્ષીબેનનું કામને નથી ભૂલી શકતા. તો એવા મીનાક્ષીબેન એક સુધી આજે વરિષ્ઠ કહેવાય આપણા માટે. જોરદાર તાળીઓથી આપણે તેમનું સ્વાગત અને સન્માન કરીશું. Thank you.
એક્ઝોટિક વેબ મીડિયા અને સિદ્ધાંત એનાથી જે આ એમના જે કંઈક પ્રવાહી કેલ્શિયમ માટેનું એ કર્યું છે એના માટે ખૂબ આનંદ અનુભવીએ છીએ. આજે આજે સન્માન થતું હોય કામ કરતું છે એનો જ્યારે સમાજ રિવોર્ડ આપતી હોય ત્યારે સ્વાભાવિક છે નોર્ગેલ જેવું કામ કરે વધુ કામ કરવાની શક્તિ મળે એનાથી. તમે બધા જ પોતાના ક્ષેત્રોમાં કરો છો બધાને અભિનંદન, પણ છતાં એક મારી હૃદયની જતા રજૂ કરું તો આવા કાર્યક્રમો શહેર કક્ષા પર બહેનોને માટે થતા હોય બધા ભાગ્યશાળી છીએ. પણ મહિલાબેન ભટ્ટને સાંભળેલા એમનું કહેવું હતું કે ગામડાઓને બધાની અંદર હજુ બહેનોની સ્થિતિ નથી સુધરી, બહુ દયાજનક સ્થિતિમાંથી હજુ સ્ત્રી સમાજ પસાર થાય છે. 25-30% બહેનો એવી હશે કલ્પના ચાવલા અવકાશમાં પહોંચી જતી હોય, પણ હજુ આપણે તાના તાં છીએ. હજુ બહેનોની સ્થિતિ બહુ દયાજનક છે. અને ગ્રામ્ય વિસ્તારોની અંદર ઈલાબેન કહેતા તેમ કે અમે કોડરની અંદર ખાટલા સાથે બાંધેલી બહેનોને ખબર પડે એટલે છોડાવવા માટે પોલીસ લઈને જઈએ છીએ. એ સ્થિતિમાંથી હજુ ઘણી બહેનો, આપણો પુરુષ પ્રધાન સમાજ છે, હજુ એમાં બદલાવ આવ્યો છે પણ હજુ ઘણું જ જોવાની જરૂર છે. અને એ આપણે જે જાગૃત બહેનો છે ને એણે ત્યાં જઈને આ બહેનોને એ કરવી પડશે જે દબાયેલી છે કચડાયેલી છે. હજુ બેન છોકરી જન્મે ને ત્યાંથી એના પર પતિ એટલે તારો પરમેશ્વર આ એક ઠોકી દેવામાં આવે, અને પછી એ પરમેશ્વર નહીં હોય રાવણ હોય તો પણ એને સ્ત્રીએ એનો સંસાર નિભાવવાના માટેની ફરજ પડતી હોય છે. આજે ઘણી બહેનો ભણે છે, સ્વતંત્રતાથી પોતાનું એ કરે છે, નિર્ણયો લઈ શકે છે અને એકલી પણ રહેવાને માટેનો પ્રયત્ન કરે છે. હજુ આ જાગૃતિ ઘણી બધી લાવવાની જરૂર છે અને તેના માટે હું ઈચ્છું કે આપણે જે જાગૃત બહેનો છે એણે સમાજની અંદર જઈને પોતાના ક્ષેત્ર પૂરતું, પેલા બહેને કહ્યું તેમ કે પોતાના ક્ષેત્ર પૂરતું સીમિત ન રહેતા હોય બહેનોને ખૂબ જાગૃત કરીને આગળ લાવવાની જરૂર છે, તો આપણો ઇન્ટરનેશનલ વુમન્સ ડે એ સિદ્ધ થશે. આભાર. થેન્ક યુ મીનાક્ષી. अभी मैं आमंत्रित करती हूँ निशा टेलाटी जी को. निशा टेलाटी जी जो है फाउंडर एंड सक्सेस कोच BCM ट्रेनिंग एकेडमी. Special avsar, specially organized by Siddhant Line Private Limited and especially Exotic Web India. Aap sabhi women jo yahan par aaye hain, I really want to wish you a very very happy Women's Day. A wholehearted congratulations ki hum sab ne milkar aaj ye place recognition mila hai hame, that we are standing here today and it is really a pleasure ki ye recognition mila hai. It's basically really important isliye kyunki you know women are the architects of tomorrow and as well as the entire society. More importantly, being a corporate trainer, main hamesha se mentoring ke time par zarur kehti hu ki when a woman is actually standing up for herself, jab wo khud ke liye khadi hoti hai तो सिर्फ अपने लिए नहीं खड़ी होती है, वो पूरी सोसाइटी की सभी वुमेन के लिए खड़ी होती है. शी इज़ अ काइंड ऑफ इंस्पिरेशन फॉर एवरी अदर वुमेन जो उनको देखकर एक कदम और बढ़ाने की कोशिश करती है, और हम सब ने मिलकर ये कदम आगे बढ़ाया है. सो वन लाउड अप्लॉज फॉर ऑल ऑफ वी अचीवर्स.
BCM Training Academy 2007 से corporate trainings देती आ रही है, wherein हम corporate organizations right from Reliance, SR, Columbia, शहर से बड़ी बड़ी organizations में training देते हैं उनके staff को. उनके साथ साथ हम काफ़ी सारी महिलाओं को जो women startup entrepreneurs हैं plus young college students को भी हम training देते हैं. We do a lot of career assessments and guidance. So it is an opportunity कि सूरत जैसी सिटी के अंदर हम अपनी ये सर्विस प्रोवाइड कर पा रहे हैं, एंड वी रियली लुक फॉरवर्ड टू कंटिन्यू आर मेंटोरिंग सेशंस फॉर ऑल ऑफ दीज यू नो यंग पीपल जो बहुत ही वाइब्रेंट है और अपने सपनों को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारी कोशिश कर रहे हैं. सो डू कंटिन्यू यू नो शेयरिंग योर गुड वर्क एंड डूइंग मोर अचीवमेंट्स इन योर फ्यूचर. वंस अगेन हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस टू एग्जॉटिक वेब मीडिया. स्पेशल थैंक्स टू यामिनी बिन की आपने मुझे ये रिकॉग्निशन दिया. इट रियली मेक्स मी फील वेरी प्राउड एंड आई कंटिन्यू टू डू माई गुड एफर्ट्स. थैंक यू सो मच एंड विश यू अ वंडरफुल इवनिंग. थैंक यू सो मच. थैंक यू निशा. अभी मैं आमंत्रित करती हूँ दर्शिनी कोठिया जी को, जो है सेक्रेटरी बीजेपी गुजरात, एडवोकेट एंड नोटरी. विश्व महिला दिन निमित्ते एक्सोटिक वेब मीडिया अने सिद्धांत लाइन द्वारा आयोजित महिला सम्मान कार्यक्रम में उपस्थित सूरत में विविध क्षेत्र में पोतानु कला क्षेत्र हो दरेक प्रकार क्षेत्र में पोतानु आगू स्थान धरावता ने खूब सारू कार्य करी रहेला मारी वाली बहनों. सौ प्रथम तो आती काले इंटरनेशनल वुमन्स डे है, तो तमने बधाने हैप्पी इंटरनेशनल वुमन्स डे. આપણને ઘણા લોકોએ ઘણી ઘણી સારી વાતો કરી છે, પણ હું એવું કહું છું કે માત્ર કાલે જ સુકામ. આપણે એક એવી વ્યક્તિ છીએ જેને ભગવાને એટલી સરસ અનમોલ ભેટ આપી છે, જે ભલે ગમે તેટલો પુરુષ પ્રધાન દેશ હશે પણ એ પુરુષને નથી આપી. એટલા માટે હું તો મારી જાતને અનમોલ જ ગણું છું, કારણ કે આપણે આપણા શરીરમાંથી એક સજીવને આપણે જે જન્મ આપી શકીએ છીએ એ ભગવાને વરદાન ખાલી આપણને મહિલાઓને જ આપ્યું છે. આપણને મહિલાઓને એટલે સ્પેશિયસ જ બનાવી છે, એટલે આપણા માટે 365 દિવસ આપણા માટે વુમન્સ ડે હોવો જોઈએ અને આપણે આપણા માટે ગર્વ જ અનુભવવું જોઈએ. આજે હું જાહેર ક્ષેત્રમાં કામ કરું છું, પણ મને લાગે છે કે હવે કોઈ એવું ફિલ્ડ નથી જેમાં બહેનો પોતે આગળ નથી. એટલે આજે આપણે આપણી જાતને બિચારી લાચાર માનવાની જરૂર જ નથી. ખાલી જરૂર છે આપણામાં જે આત્મવિશ્વાસ અને આપણું મનોબળ, મક્કમ મનોબળ, એટલું ખાલી આપણે મજબૂત કરશું ને આપણે ખાલી મનથી નક્કી કરશું ને કે આપણે બધું જ કરી શકીએ, તો આપણે બધા જ પ્રોબ્લેમ્સ દૂર થઈ જશે. બાકી દરેક બહેનો જ્યારે બીજી બહેનોનું સન્માન કરતી થઈ જશે ને, તે દિવસે રિયલમાં વુમન્સ ડે આપણે ખરેખર આપણે સેલિબ્રેટ કરી શકશું. કારણ કે આપણા સૌથી મોટા, આપણે કહીએ છીએ કે પુરુષ પ્રધાન દેશ છે, પુરુષ આપણને આગળ નથી આવતા. ઘણી વખત અમે એવા ફેમિલી જોયા છે કે જ્યાં બહેનો બહેનોની દુશ્મન છે. પહેલાં ખાલી આપણા માઇન્ડમાં જે આ ક્લિયર કરી નાખીએ કે બહેનો એકબીજાને સપોર્ટથી આપણે આગળ વધીએ, તો આપણા માટે કોઈ પણ વસ્તુ, કોઈ પણ ક્ષેત્ર આપણા માટે અઘરું નથી. નમસ્કાર. જય જય ગરવી ગુજરાત. થેન્ક યુ દર્શનાબેન. અભી મેં દીપ્તિબેન, ડૉક્ટર દીપ્તિ પટેલ કો આમંત્રિત કરના ચાહુંગી, જો લવ એન્ડ કેર હોસ્પિટલ કે ઓનરી હૈ, IVF સેન્ટર, એન્ડોસ્કોપી એન્ડ મેટર્નિટી હોમ અડાજન સે હૈ, ઓર વો ભી સામાજિક કાર્ય બહોત સારે કરતે હૈ. અભી તાપીક સ્વચ્છ અભિયાન ઉન્હોને શુરૂ કિયા હૈ, ઓર તાપીક કે ઉપર ગરબા કરકે ભી
उन्होंने एक अलग से मैसेज दिया है, तो ऐसी डॉक्टर दीप्तिबेन पटेल का हम सम्मान करेंगे। Congratulations and thank you to Yamini Ben for recognizing all of us. खास मरे कहवानो के फीमेल ने शिक्षण स्वास्थ्य अने साहस आ त्रण पूजी जो अपनी पास हो तो चौक्स अपने कोईपण जगह उभा रही है तो आप एक नोंद लेज पड़े एवं एक स्टेज पर पहुँचता हो तो अपनी जी आ त्रण पूजी है तेने वधारे अपने अचीव करता रहिए मेंटेन करिए अने अपनी साथ जे बीजी फीमेल्स से अपनी साथ हो अपनी नीचे होने अपनी वधारे ऊंचा लावा माटे कोशिश करिए एवी एक आप सौने विनंती साथ थैंक यू दीप्तिबेन। दीप्तिबेन का भी हमें हमेशा सपोर्ट मिलता है हमारे चैनल को। दीप्तिबेन को मैं थैंक यू बोलती हूँ और अभी मैं आमंत्रित करती हूँ एडवोकेट प्रतिभा देसाई जो सूरत की नामांकित महिला है एडवोकेट क्षेत्र में और वो भी बहुत सारे सोशल वर्क करती है। प्रतिभा जी को आमंत्रित करती हूँ। वेलकम। चल रहा है नारी गौरव सम्मान। हमने सभी के फोटोज सभी के बायोडेटास मंगवाए थे। हमारा जो था कि भाई हम सूरत से 51 वुमन का सम्मान करें लेकिन बढ़ते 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 इतना बढ़ गया 68 तक पहुंच गया। तो कभी भी काफ़ी सारे लोग रह गए हैं उनको हम नेक्स्ट ईयर कंसीडर करेंगे। सूरत अपना जो सूरत है उसमें ऐसे ऐसे लोग हैं जो इतना अच्छा काम करते हैं फिर भी लोगों के सामने नहीं है। उनको हमें यहाँ पे लाके लोगों को दिखाना है कि भाई ये भी काम करते हैं शहर में। और ज़्यादातर वुमन्स की हम बात करें तो वुमन्स ऐसे ऐसे क्षेत्र में ऐसे ऐसे काम करते हैं उसको मुझे सबके सामने लाना था। इसीलिए मैंने आज ये प्रोग्राम का आयोजन किया ताकि लोग एक दूसरे को जाने पहचाने। और आजकल सोशल मीडिया का जो ज़माना है तो उसमें सबसे पहले मैंने सोशल मीडिया मेरे खुद की चैनल लॉन्च की 1.5 साल पहले और अभी तक 1.5 साल में मैंने 19 बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी कर लिया है हमारे चैनल में और साथ साथ में टोटल सोशल मीडिया पे 30 लाख के ऊपर जेन्युइन ऑर्गेनिक व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हैं। और अभी ये कार्यक्रम लाइव चल रहा है तो फेसबुक लाइव अभी चल रहा है तो बहुत सारे लोग आप सबको देख रहे हैं। हमारा यही मोटो है कि लोगों को प्रोत्साहित करना। भले ही मैं भी एक वुमन हूँ लेकिन एक वुमन अगर किसी और एक वुमन को प्रोत्साहित करती है तो कुछ उसका अंदाज और नतीजा कुछ और ही होता है। आज मैंने आपको प्रोत्साहित किया हमने किया प्रोत्साहित तो आगे चल के आपको कुछ ऐसा होगा कि नहीं मैं भी कुछ करूँ ऐसा मन में आएगा। तो इसी के दौरान हमने ये छोटा सा बोल सकते हैं अभी छोटा सा कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया है।
आप सब फेसबुक पे देख सकते हो। अगर आप सब में एक और मेरा एक कंसेप्ट है कि आज यहाँ पे सम्मान हमने 7 तारीख को रख दिया है, कल है वैसे वुमेंस डे, तो सबसे पहले सभी को हैप्पी वुमेंस डे। और जो भी यहाँ पे आज सोशल मीडिया पे सीधा फोटो चला जाता है, सब लोग फोटो खींचते हैं सीधा सोशल मीडिया पे ही रख देते हैं, पर मैं आज ये कहना चाहूँगी कि आप सब फोटो जब रखें यहाँ से, जो भी सम्मान का फोटो रखते हैं, मुझे टैग करिएगा। मेरा आईडी है यामिनी सुखड़िया, सुखड़िया में SUKHADIYA वाला जो हमारा आईडी है उस पर टैग करिए, और साथ में एक ऐसा मैसेज कुछ दीजिए वुमेंस के लिए, ताकि अब हमारे पूरे देश की जो महिलाएं हैं वो भी इंस्पिरेशन हो जाए। ये मैंने एक माइंड में सोचा था कि मैं आप सबको ऐसा बताऊं, अभी थोड़ा सा टाइम है तो मैंने आप सबको बता दिया। थैंक यू सो मच। अभी मैं बुलाना चाहूँगी, खास मुंबई से आई है और एक्टर है ऐसी, खुशी शाह जी को मैं आमंत्रित करती हूँ। ये बहुत सारे मूवीज़ में आती है, बहुत सारे पिक्चर्स में आ रही है, अभी अभी भी उसका मूवी है, सीरियल्स शॉर्ट फिल्म्स वगैरह आते हैं। सिर्फ 2 लाइन बोलनी थी, गुजराती में कहूँ छू, नारी तू नारायणी एमने नहीं कहवातू। अने बहुज बधो प्रेम मने सौथी वधारे मारा चाहको कोई हसे तो ये नारी छे, एटले कि गर्ल्स छे, तो मने खूब प्राउड थाय छे अमुक वार के सारू थयु, भगवाने मने छोकरी बनावी, तो हूँ आजे आ लेवल पर पहुँची छू। थैंक यू सो मच यामिनी जी के तमे आ प्लेटफॉर्म आपू, કે આ બધાને મને પણ જાણવાનો મોકો મળ્યો કે આપણા સુરતમાં, આપણા ગુજરાતમાં આટલા ટેલેન્ટેડ લોકો છે, લેડીઝ છે, વુમેન્સ છે, સ્પેશિયલી પુરીજી પણ આવી ગયા છે, હાય, તો સિદ્ધાંત લાઈન પ્રાઇવેટ લિમિટેડ, થેન્ક યુ સો મચ। નારી અગર ધારે ને તો બધું જ કરી શકે છે। મેં 14 વર્ષના સ્ટ્રગલ પછી અત્યારે જ મારી મૂવી ગઈ છે અફરાતફરી, પણ મેં હિંમત નહોતી હારી, ઘણા બધા લોકોનો પ્રેમ અને સપોર્ટ મળ્યો છે, મારા ફ્રેન્ડ્સનો પણ મળ્યો છે, લાઈક સેજલ અને બધા જ, અને હું એટલું જ કહીશ કે નારી ખાલી એક સ્ત્રી નથી, એક વાઇફ નથી, એક માં નથી, નારી લક્ષ્મી છે, સરસ્વતી છે અને બધું છે। તો પ્લીઝ હું બધાને મારા તરફથી સોશિયલ મીડિયા થ્રુ મેસેજ આપીશ કે રિસ્પેક્ટ વુમન, તમે રિસ્પેક્ટ કરશો તો કદાચ તમારા થ્રુ 10 થી 20 થશે, એવી રીતના જ મને એવું લાગે છે કે આખા ગુજરાતમાં નહીં, આખા વર્લ્ડમાં જ નારીનું વર્ચસ્વ ગુજરાતી જળવાઈ રહેશે। થેન્ક યુ સો મચ, હેપી વુમન્સ ડે, એન્ડ થેન્ક યુ સો મચ અનિજી વન્સ અગેન, એક્ઝોટિક વેબ મીડિયા, ઘણી વાર હું જોતી હોઉં છું એમના વિડીયોઝ અને લાઈક પણ કરતી હોઉં છું, અને હું પ્રે કરીશ કે તમારું આ ત્યાં તો જઈ જવું છે, ગ્રીન્સ બુકમાં જઈ આવ્યું છે, હજી એનાથી પણ આગળ તમે પ્રગતિ કરો એવી દિલથી શુભેચ્છા। થેન્ક યુ સો મચ, થેન્ક યુ ખુશી, કંઈ વાંધો નહીં, ચાલશે, બધું જ ચાલશે। અમારું જો ચેનલ હૈ ગિનીસ બુક તક તો પહોંચાઈ હૈ, લેકિન હમને મુંબઈ મેં ભી હમારા સ્ટુડિયો સ્ટાર્ટ કિયા હૈ, ઓર ફિલહાલ ટૂંક સમય મેં મતલબ બહોત હી જલ્દ USA મેં ભી હમ સ્ટુડિયો સ્ટાર્ટ કર રહે હૈ, તો વર્લ્ડ વાઇડ યે ચેનલ હોગા, આપ સભી કા આશીર્વાદ હોગા તો જરૂર હોગા। થેન્ક યુ સો મચ। अभी मैं बुलाना चाहूँगी वो भी सूरत की बहुत ही बिग पर्सनालिटी ऐसे बोल सकते हैं, कोरियोग्राफर है और DID बॉम Season 1 में सेकंड रनर अप हुई है, श्रद्धा राज शाह। Thank you.
જરા વિચારતી હતી, કારણ કે સમહાઉ જ્યારે આટલા બધા અચિવર્સ અહીંયા બેઠા હોય તો દરેકને એવું થાય કે પહેલો એવોર્ડ લઈને અમે જઈએ ઘરે, કારણ કે હજી બીજા ફંક્શન્સ આપણા પેન્ડિંગમાં હોય. સેમ થિંગ કે અચિવર બનવું એટલું ઇઝી નથી હોતું ને, અહીંયા દરેક જેટલી પણ મહિલાઓ બેઠી છે દરેકને ઘરે કદાચ સપોર્ટ મળ્યો હોય, પણ સમાજમાં હંમેશા કંઈક ને કંઈ, જેમ મને એવું થયેલું હતું કે આટલા નાના બચ્ચાને લઈને નાચવા માટે કે જ્યારે એ શબ્દ વપરાયેલો હતો, દેટ વોઝ બિગ થિંગ ફોર મી, કે જ્યારે ડાન્સને લોકો સન્માનની નજરે જોશે ત્યારે એકચ્યુઅલી મારું જીવન સાર્થક ગણાશે. ડાન્સમાં હું ડાન્સ થેરેપી કરાવું છું, સ્પેશિયલી મેનોપોઝલ ફિમેલ સિનિયર સિટીઝન અને સ્પેશિયલ કિડ્સ જે ડાઉન સિન્ડ્રોમને ઓટિઝમવાળા હોય. એટલે એવું નથી કે એક ગીત લીધું ને નાચો અને ખતમ થઈ ગયું. નાચવું એટલે પોતાના માટે મેડિટેશન છે, મારા માટે ઇટસેલ્ફ એ ટ્રાન્સ છે. તો અહીંયા જેટલા પણ અચિવર્સ બેઠા છે, કસે ને કસે તમને સ્ટ્રેસ ફીલ થતું હોય, આવો ચેપર્સ ડાન્સ સ્કૂલમાં, વિલ રોક ટુગેધર. અને કોંગ્રેચ્યુલેશન્સ ટુ ઓલ. યામિનીબેન તો ડેફિનેટલી કે પોતે સુપર મૂવ ઓન છે, અહીંયા સિદ્ધાર્થ લાઈન જે અમારા માટે પ્રોગ્રામ સ્પેશિયલી રાખ્યો તેના માટે થેન્ક યુ સો મચ. અને એક સાથે ગ્રુપ પિક્ચર આપણે પાડીશું યામિનીબેન, કારણ કે બધા જ જતા રહે છે, પછી આ મેમરી સાથે નહીં રહેશે. તો એક ખાસ, હા એટલે ખાસ કહેજો કે વહેલા ભાગી નહીં જાય બધા, કારણ કે આ મેમરી એવી હોય કે જ્યારે ગેલેક્સી છે અહીંયા, ના મેં ફોટા પાડીને હું ક્યાંથી ગયેલી. આ એવી છે કે એકચ્યુઅલી બધા સુંદર તારલાઓ જમીન પર આવ્યા છે ને, એટલે આ ક્યારેય મિસ ના કરાય. શો અલગ અલગ ફિલ્ડમાંથી આવેલા દરેકને હું વંદન કરું છું, કસે ને કસે તમે મારી ઇન્સ્પિરેશન છો. થેન્ક યુ સો મચ મને સાંભળવા માટે. થેન્ક યુ શ્રદ્ધા. આપ સભીકો અગર ટાઈમ હૈ તો પ્લીઝ વેટ કરીએગા, 10-15 મિનિટ કે બાદ હમ લોગ ગ્રુપ ફોટો લેંગે. થોડે સે જો જીનકો જલ્દી હૈ ઉનકા હમ કર લેતે હૈ પહેલે સન્માન, 5-10 મિનિટ સિર્ફ. અભી મેં જીનકો બુલાના ચાહુંગી વો બહોત હી બડી અચીવમેન્ટ ઉનહોને કી હૈ, અદિતિ એન્ડ અનુજા વૈદ્ય, જો ફર્સ્ટ ગુજરાતી સિસ્ટર્સ ટુ સ્કેલ માઉન્ટ એવરેસ્ટ. સો હા, વો આજથી અમારી બીચ સેલિબ્રિટી હમ બોલ સકતે હૈ. તો એસી સિસ્ટર્સ કો મેં આમંત્રિત કરના ચાહુંગી ઓર સન્માન ભી કરના ચાહુંગી બિલકુલ. Happy Women's Day to one and all, and thank you so much for having us here today. And I won't say much, I'll just tell you a little small story. Jo hum jab Everest gaye the, ek incident hua tha, I'll tell you that. Hamari jo team thi usme hum log 24 log the aur usme se 6 women thi. एंड धीरे धीरे जैसे ही हम ऊपर जाते गए, टॉप तक जब हम पहुंचे तो 16 लोग ने अटेम्प्ट किया और वो 16 ने समिट किया, पर 8 लोग वापस चले गए बेस कैंप से और 8ों के 8ों वर मेल्स. आई मीन नो ऑफेंस टू ऑल द मेल्स हियर, बट व्हाट आई वांट टू से इज कि विमेन, जब नारी एक होती है वो जब सोच लेती है कुछ अपने दिमाग में कि उसे ये करना है या आई हैव टू डू दिस, वो फिर बिजनेस में हो, घर संभालना हो या और कोई भी फील्ड में हो, एक बार अगर वो ठान लेती है वो चीज़ वो करके ही रहती है. तो प्लीज डोंट गिव अप ऑन ऑल योर ड्रीम्स एंड एवरीथिंग, सब सब कुछ अचीव कर सकते हैं, एवरीथिंग इज पॉसिबल. थैंक यू सो मच. थैंक यू अदिति एंड अनुजा, आप और भी आगे बढ़े ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं. प्लीज आइए. थैंक यू. अभी मैं आमंत्रित करती हूँ संगीता चांदक जी को, जो है मधुबन रेडियो राजस्थान से, जो ब्रह्मा कुमारी का रेडियो चैनल है उसकी पीआरओ है, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर, और पूरे वर्ल्ड में वो प्रोग्राम करती है. श्रद्धा भाव मन
ओम शांति। रेडियो मधुबन 90.4 FM की तरफ से आप सबको नारीत्व इंटरनेशनल वुमेन्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। स्पेशल नारी को बहुत बहुत बधाई जिसने सभी नारियों को किया। और दो शब्द ये कहूँगी कि महिला अर्थात महिमा लाने वाली और हर ऑब्स्टेकल्स को ना करने वाली वही महिला और नारी है। ना री मतलब हर ऑब्स्टेकल्स को ना करे और महिला अर्थात महिमा को अपने पास लेके आए। ओम थैंक यू सो मच। अभी मैं आमंत्रित करना चाहूँगी हेतल चौहान जी जो भी रिपोर्टर चीफ एडिटर है नव गुजरात समय से और काफ़ी साल से मेरे ख्याल से 25 साल के ऊपर से मैं जानती हूँ। मैं जब और एक चैनल में जब काम कर रही थी तभी वो मेरे साथ थी। तो ऐसी हेतल चौहान जी Thank you.
ऐसे ही दूसरे हमारे मीडिया फील्ड से है श्वेता सिंह जी जो रिपोर्टर है कर रही है एक महिला के लिए मीडिया में काम करना बहुत ही मुश्किल होता है इसीलिए आज मैं मीडिया में हूँ तो मेरा भी ऐसा मानना है कि जो मेरे ही मीडिया फील्ड में जो भी महिलाएं काम करती है उनका भी सम्मान होना चाहिए क्योंकि महिला पूरे जैसे बोलते हैं कि सूरत उनको दिया गया है तो सूरत में वो काम करते हैं उनको बोला जाता है कि इधर जाओ तो वहाँ पर काम करना पड़ता है मैं तो एज ए डायरेक्टर हूँ तो मुझे कहीं जाना नहीं पड़ रहा है बट फिर भी मुझे अच्छा लगता है कहीं भी जाने का थैंक यू श्वेता पर श्वेता तेरे को बोलना पड़ेगा अभी निपल जी बोल रही तो बोलना पड़ेगा ऐसे ही मतलब सब जगह पे जो काम करते हैं हम लोग थोड़ा सा एक ब्रेक लेते हैं और नारी गौरव शर्मा में फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ एसोसिएट एग्जीक्यूटिव चैनल और फिर से नारी गौरव शर्मा का कार्यक्रम शुरू करते हैं और मैं बुलाना चाहूँगी आमंत्रित करती हूँ डॉक्टर पूर्णिमा नागकर्णी डॉक्टर पूर्णिमा नागकर्णी जी जो 21st सेंचुरी हॉस्पिटल के ऑनर है IVF सेंटर है उनका सूरत किलापार्टी वापी एंड बरसार में उनका सेंटर है तो ऐसे ही हमारी यंग डॉक्टर बोल सकते हैं थैंक यू और विक्रम जी को आमंत्रित करती हूँ मैं साथ में मनोज जी है तो वो भी जुट जाएंगे साथ में जो संबंध है काफ़ी पुराना है लेकिन वो सूरत में हॉस्पिटल शुरू किया तो लोगों को कैसे समझेगा कि पूर्णिमा नागकर्णी गांव में आई है सो दिस गर्ल मेट मी वंस एंड सेड मेरे चैनल पे आपका प्रोग्राम करेंगे सो लिटरली एवरी सैटरडे इवनिंग ये लड़की मेरा इंटरव्यू लेती थी एंड आई हैव टू गिव इंटरव्यूज इन डिफरेंट लैंग्वेजेस एंड दैट इज हाउ शी हेल्प अस टू एस्टैब्लिश इन दिस place and I really love this girl I would say and she's a really empowered woman I used to ask her ye kaise aap manage kar sakti ho raat ko baith ke interview lena ghar daar pati bacche kya karti ho kis tarah wo mujhe bolti aap kya karti ho wahi main karti hu and I think ye ghar ghar ki story hai sabki story hai we have to balance between the house profession our name our fame at the same time our children very important make them but let me tell you At the age of 65, I'm a state-level swimmer. And वो पैर दुखने लगे रनिंग करती थी कल 2000 women, Nimaya Women's Hospital, my daughter, Pooja, she is making everyone run tomorrow. Tomorrow morning, 2500 women are running in Surat. Very rarely it happens and she's going to do that. So I invite all of you for that. And another thing is I produce 3 children. All 3 are doctors.
high achievers. Their partners are achievers. I am a grandmother of 6 children. Still I am going strong. Thank you very much. And I think that is what this empowerment is about. Thank you so much. लेकिन पूजा का भी आज यहाँ पे हमने सम्मान रखा था, लेकिन वो डॉक्टर पूजा कहीं और कहीं है, उनकी बेटी है, उनके बारे में भी मैं बोलूँगी क्योंकि उन्होंने भी बहुत कुछ अचीव किया है. सो मैं प्लीज़ उनके लिए भी कुछ. एक्चुअली पूजा इज अ आईवीएफ स्पेशलिस्ट, निमा वुमेंस हॉस्पिटल वो चलाती है, प्लस स्टेशन का 21st सेंचुरी. शी मस्ट हैव गिवन मोर देन 6000 आईवीएफ बेबीज इन लास्ट 10 ईयर्स. बट उसका अचीवमेंट है, 3 बच्चों की माँ है, 40 साल के दिखेगी नहीं, एकदम स्कर्ट ब्लाउज में भी छोटी दिखते, बट शी इज द ओनली 80-90 किलोमीटर्स मैराथन रनर. उसको क्या बोलते हैं उसको, कुछ इट्स अ स्पेशल नेम, कॉमरेड्स कॉमरेड्स. शी इज द 90 किलोमीटर्स इन विद इन 12 आवर्स, 11 पीक्स एंड 1 स्लो. एक्सलेंट अचीवर. सो आई थिंक इट्स फॉर दैट. थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. थैंक यू. थैंक यू. वो वैसे डॉक्टर का कहा जाए तो वो इतने बिजी रहते हैं, उनके पास टाइम नहीं होता है. जब घर जाते हैं तब फोन आता है कि पेशेंट आया है, जल्दी से मैम आप आ जाओ, तो ऐसी उनकी ड्यूटी है. लेकिन 65 की एज में उनका जो एनर्जी लेवल है, एनर्जी पावर है, और हमेशा ऐसे कॉमेडियन रहती है, तो मुझे भी वो बहुत पसंद है. इसलिए मैं उनको बार बार मेरे चैनल में बुलाती हूँ और इंटरव्यू करती हूँ उनका. उनका इंटरव्यू देने का स्टाइल भी कुछ अलग ही है. सो थैंक यू सो मच पूर्णिमा जी एंड पूजा जी. नेक्स्ट अभी मैं आमंत्रित करना चाहूँगी डॉक्टर पारुल वड़गामा जी, जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की अभी अभी प्रेसिडेंट हुई है. लेकिन बात यह है, प्रेसिडेंट अभी हुई है लेकिन महिला 40 साल के बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में एक महिला को प्रेसिडेंट बनाया गया है, तो ये एक बहुत बड़ी बात है. तो पारुल वड़गामा जी को बहुत बहुत अभिनंदन, और हमें भी सम्मान को करते हुए आप गर्व हो रहा है. Good evening everyone. Very happy International Women's Day to all the women achievers. And I strongly believe, only one sentence for all of us, that whatever we decide or whatever we determine, we can definitely achieve. As Purnima ma'am has told, many others have told, that it is impossible to do whatever we like. So I think everybody should have a strong willingness and determination to do whatever we like. Thank you so much. Thank you, Paruji. अभी मैं बुलाना चाहूँगी डॉक्टर निकी शाह जरीवाला, जो प्रोफेसर है, फाउंडर ऑफ मॉडर्न टेक, चेंज टेक्स टू बेटर, एंड साइबर क्राइम में भी काफ़ी सारा वो काम करती है. वो भी कुछ कहने के आपको साइबर रिलेटेड कुछ. संस्कृति की तू रक्षक है, संतति की संरक्षक है, गुड इवनिंग वन एंड ऑल. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से हैप्पी विमेंस डे टू बोल्ड ब्यूटिफुल लेडीज प्रेजेंट हियर. I am thankful to Siddharth Line Private Limited and Exotic Web Media Digital Channel for the felicitation and honor that has been given to me by them. Thank you. Thank you, Nitisha ji. अभी मैं बुलाना चाहूँगी वैशाली पटेल, जो मीडिया फील्ड से है और 20 साल से वो ऐसे मीडिया में है. वो कवित्री भी है, लेखक भी है,
और साथ में एंकर भी है और एडिटर भी है वैशाली पटेल। Thank you, Siddhant Lion. Thank you, Exotic Web Media Digital Channel. And thank you, Yamini, for giving us such a lovely evening. કે અમે બધા ભેગા થઈ શક્યા અને યામિની સાથેના તો મારા એટલા વર્ષોના સંબંધ છે. અમે સાથે કામ કર્યું છે ચેનલ સુરતમાં અને એનો સંઘર્ષ મેં પણ જોયો છે. એ કઈ પોસ્ટ પર હતી અને આજે ડિરેક્ટર સુધી એ કઈ રીતે પહોંચી છે એની હું સાક્ષી રહી છું. તો આ બધા તરફથી પહેલું ઓનર તને ગિવન, લોર્ડ ઓફ અપ્લોઝ ફોર યામિની. અને આજે હું એટલું જ કહેવા માંગુ છું, બીંગ અ વિમન આપણે બધા જ સંઘર્ષ કરીને અહીંયા પહોંચ્યા છીએ. આજે આપણે બધા જ્યારે અહીંયા છીએ તો બધાએ જ પોતાના ફિલ્ડમાં કંઈ ને કંઈ અચીવ કર્યું છે. બધાએ કોઈ ને કોઈ સ્પોટ ઉપર, કોઈ ને કોઈ જગ્યા ઉપર સંઘર્ષ કર્યો છે. દરેકે કોઈ ને કોઈ જગ્યાએ પોતાની જાતને પ્રૂવ કરવી પડી છે. People said, don't step out of your house, otherwise you fall in love and run away. But I said, when I step out of my house, yes, I'll fall in love with myself and I'll fly high, high and high. Thank you. Thank you, Vaisali. Thank you so much. I see dusri media field se jo hai, Lalita Shosha. બનર્જી કો ભી મેં હમરે તું સ્ટેજ પર પ્લીઝ આપી આઈએ. જો મેરે હસબન્ડ હૈ આજ મેં જો કુછ ભી હું, મેરી ફેમિલી કા સપોર્ટ, મેરે હસબન્ડ કા સપોર્ટ, તભી આજ એક સક્સેસ વુમન તભી કહી જાતી હૈ જબ ઉનકા ફેમિલી કા સપોર્ટ હો, ઉનકો હસબન્ડ કા સપોર્ટ હો, બચ્ચો કા સપોર્ટ હો, તભી યે હોતા હૈ. થેન્ક યુ. परीशी शाह जो डायमंड इंडस्ट्री से, मतलब बीआर डिज़ाइन की वो ऑनर है और अभी वो इंडिया और इंडिया से बाहर बहुत सारे ऐसे जगह पे वो अपनी ज्वेलरी बिजनेस कर रही है, सिंगल मदर है. तो ऐसी परीशी शाह का हम सम्मान करेंगे. Thank you so much. अभी मैं बुलाना चाहूंगी वैशाली ब्रजेश शाह जी. उनके बारे में कहा जाए वो आईटी ट्रेनिंग एकेडमी की सीईओ एंड फाउंडर है, लेकिन उनके साथ जो इंसिडेंट हुआ है, हस्बैंड के साथ वो काम कर रही थी लेकिन अचानक उनके हस्बैंड की दिखती है, वो यंग जैसे, अचानक उनके हस्बैंड की डेथ हो गई. और डेथ होने के बाद पूरा बिजनेस जब संभालना होता है और बच्चे भी छोटे होते हैं तब कितना मुश्किल होता है. तो ऐसी ही वैशाली शाह जी जो है वो, और आजकल का जो जनरेशन है वो साइबर क्राइम बहुत कुछ होता है, तो उनका ये इंस्टीट्यूट में वो सिखाते हैं, वो खुद ट्रेनिंग देते हैं, सब कुछ करते हैं. मतलब हस्बैंड को सपोर्ट कर रहे थे लेकिन आज हस्बैंड का पूरा उनको बिजनेस संभालना पड़ रहा है. तो हमें उनको देख के प्राउड फील होता है कि
पूरा घर संभालते हैं, बच्चों को संभालते हैं, बिजनेस संभालते हैं। तो थैंक यू वैशाली जी आपको, और बहुत बहुत आप ऐसे ही प्रगति करती रहे। थैंक यू सो मच। थैंक यू थैंक यू। अभी मैं आमंत्रित करती हूँ उर्जिता किनारीवाला जी, जो भरतनाट्यम क्षेत्र में, डांसिंग क्षेत्र में बहुत ही उनका नाम है। नृत्य एकेडमी उनकी संस्था का नाम है। उनको भी काफ़ी सारे अवॉर्ड मिल चुके हैं। वो भी एक्टिंग भी करते हैं, वो एक्टर भी है जी। थैंक यू उर्जिता जी। अभी मैं बुलाना चाहूँगी नीलम शाह जी, जो फैशन डिज़ाइनर है और INIIT में उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन का काम किया है। INIIT और अभी मतलब लास्ट समझिए एक साल से एग्जीक्यूटिव वेब मीडिया की वो MD है। सो नीलम शाह जी। अभी बुलाना चाहूंगी मीना मेहता जी, जो है पेड़ वाली दादी के नाम से उनको जाना जाता है, बट वो आज यहाँ पे उपस्थित नहीं है। उनको इमरजेंसी में मुंबई में कुछ अवॉर्ड मिल रहा था, तो वो वहाँ पे गई हुई है। उनके बिहाफ में शायद कोई आया हुआ है, उनको हम देना चाहेंगे मीना मेहता जी के यहाँ से, माननीय फाउंडेशन से जो प्रतिनिधि है यहाँ पे। प्लीज़ स्टेज पे आ जाइए। कोई बात नहीं, बाद में हम काम करेंगे। अभी मैं बुलाना चाहूंगी ऐसे ही हमारे मीडिया फील्ड से जैतून लाकड़ावाला जी, जो काफी सालों से उजास मैगजीन चलाते हैं। अभी उजास अवार्ड गया है, वो हर साल अवार्ड फंक्शन करते हैं उजास का, और एडिटर है जैतून लाकड़ावाला जी। उजास मैगजीन की एडिटर, उजास मैगजीन 25 वर्ष पहला अमे शुरू करेलू, અને પછી એની સાથે જ એવોર્ડ પ્રોગ્રામ પણ અમે કરતા આવ્યા છે। હમણાં જાન્યુઆરીમાં જ એક એવોર્ડ પ્રોગ્રામ પૂરો થયો, એમાં યામિનીબેન પણ હતા। કહેવાનું એટલું છે કે સન્માન કરવાથી સન્માન મળે છે। અમે આ મોટો પહેલેથી જ રાખ્યો છે કે કોઈ પણ વ્યક્તિનું જે સમાજમાં સારું કામ કર્યું છે એનું સન્માન કરો, અને નારીનું સન્માન, કારણ કે નારી બહુ બધી વિપત્તાઓ બધી ભોગવીને આગળ આવે છે, અને જે કંઈ એચિવ કરે છે ને એ પોતાના બલબૂતા પર એ એચિવ કરે છે। એટલે નારીનું સન્માન તો કરવું જ જોઈએ એવું હું માનું છું, અને મારું સન્માન કરવા બદલ હું આપણે યામિની બહેનનો અને સિદ્ધાર્થ નેમનો આભાર માનું છું। થેન્ક યુ વેરી મચ, હેપી વુમન્સ ડે। થેન્ક યુ જૈતિનભાઈ। અભી મેં બુલાના ચાહુંગી મમતા સોનીજી કો, જો सूरत की एक ही ऐसी महिला है जो नेचुरोपैथ डॉक्टर है, और नेचुरोपैथ नेचर केयर उनका क्लिनिक है, और उनका जो उद्घाटन हुआ था ये क्लिनिक का, उसमें उन्होंने हेमा मालिनी जी को बुलाया था, वो मुझे अब याद है। थैंक यू ममता जी।
शंकर जी को जो एडवोकेट है। और आपको जो गिफ्ट हैम्पर दिया जा रहा है उनके जो हमारे स्पॉन्सर है के ऑनर है और वो भी बहुत सारे सोशल काम करती है। ऐसी हमारी पूरी बच्ची जो स्पॉन्सर है वो है क्रियावी कॉन्सेस जमुनादास गारीवाला धरती डिटर्जेंट बिस्मिल्ला आइसक्रीम एंड एमली सलून। तो इन सबसे और मैं क्रियावी के जो जीतीक्षा है उनको मैं बुलाना चाहूँगी। जीतीक्षा ने आज आप सबके लिए ये गिफ्ट हैम्पर की व्यवस्था की ऑर्गेनाइज किया तो दीपिका को मैं थैंक यू कहना चाहूंगी। दीपिका जी ने किया है इतना अच्छा काम तो बनता है कि उनको हमें थैंक यू बोलना ही चाहिए क्योंकि ये जो प्रोडक्ट आप सबको दिया गया है वो आपके घर में यूज होने वाला प्रोडक्ट है और हमेशा आप उसको याद करेंगे। थैंक यू दीपिका, थैंक यू सो मच। और आप सब अगर आपको ये प्रोडक्ट जो मिला है वो अच्छा लगता है अगर अच्छा लगा है तो जीतीक्षा को ज़रूर फेसबुक पे थैंक यू बोलिए क्योंकि वो सोशल मीडिया हैंडल भी करती है और पूरा जो है वो ही बताएगी वो क्या करती है। बेसिकली आई एम अ ब्रांड कंसल्टेंट। आपके हाथ में जितने भी ब्रांड्स है जमुनादास गारीवाला बिस्मिल्ला आइसक्रीम्स एम्बली सलून एंड धरती डिटर्जेंट तो उन सबकी ब्रांडिंग मार्केटिंग सब मैं ही करती हूँ। तो बेसिकली कॉन्सेप्ट ये था हैशटैग वी द वुमन वाई टू रिमेंबर वुमन्स ऑन ओनली ऑन द वुमन्स डे। इट्स अ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस और जैसे सब ने वही चीज़ बोली है कि अगर रिस्पेक्ट चाहिए तो रिस्पेक्ट करो तो फीमेल ऑलवेज नीड रिस्पेक्ट। तो उसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए सोशल मीडिया पर अब तक 120 गुडीज डिस्ट्रीब्यूट की है जिन्होंने डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में नाम कमाया है और डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में एक अपना अचीवमेंट किया है। सो जब मैं कल इवन आई हैव गॉन टू यामिनी जी ऑल्सो और मैं यामिनी जी को ये गिफ्ट देने गई थी तो उन्होंने बोला आई हैव 68 लेडीज वेर यू कैन गिव योर गुडीज एट वंस ओनली राइट। अब तो मैं कहीं भागने की जरूरत नहीं बिकॉज हम एक हफ्ते से रोज 15 लेडीज के घर पे जाके ये गुडीज देते थे और उनको बोलते थे हमें टैग कीजिए मेरी कंपनी का नाम है क्रियावी कॉन्सेप्ट्स जमुनादास गारीवाला सबको टैग कीजिए धरती डिटर्जेंट एमली सलून और बिस्मिल्ला आइसक्रीम इन सबको टैग कीजिए और हमें आप बताइए आपकी इंस्पिरेशनल स्टोरी। तो
कई सारे वीमेंस ने अपनी इंस्पिरेशनल स्टोरी शेयर की है हमसे, वो आपको कल इन्हीं पेज के ऊपर सबकी स्टोरीज देखने को भी मिलेंगी। एंड आई पर्सनली थैंक टू यामिनी जी कि उन्होंने ये प्लेटफॉर्म दिया और ये गुडीज जो है वो इन सब लेडीज ने एक ही दिन में मेरा काम आसान कर दिया। थैंक यू सो मच। थैंक यू जी दीक्षा। मेरा तो यही है कि बेचारी पूरे लोगों के यहाँ जा जाके 15 दिन से ये काम कर रही थी, तो मैंने सोचा कि मेरा भी काम हो जाएगा, तेरा भी काम हो जाएगा और मेरी सब जो वुमन्स जो यहाँ पे आई हुई है सब खुश हो जाएगी इसको देख के। सबको गाड़ी दी गई है जमुना दास गाड़ी वाला की ओर से, सब लोग गाड़ी खाइए और मजे कीजिएगा। थैंक यू सो मच। थैंक यू। अभी मैं बुलाना चाहूँगी अजीता इटालिया जी, यहाँ पे आज आई तो नहीं है, एक्चुअली आने वाली थी लेकिन उनका कुछ मुंबई में भी अवार्ड फंक्शन का कॉल आया तो उनको जाना पड़ रहा है, तो उनकी बिहाफ में सोनल मैम यहाँ पे आई हुई है तो हम उनको सम्मानित करेंगे। पेज पे आए ही, आज अवेलेबल नहीं है इसलिए मैं ज़्यादा उनके बारे में नहीं बोल रही हूँ। अभी मैं बुलाना चाहूँगी पूर्वा जी, जो जलाराम खिचड़ी के ऑनर है, पूर्वा वरामिया, वो भी इन आई में भी बहुत एक्टिव है। वेलकम पूर्वा जी। बहुत फेमस है, आप सब लोग जाइएगा उनके वहां। अभी मैं बुलाना चाहूंगी लीना देसाई जी, जो कर्म भूमि ग्रुप के डायरेक्टर है और वो भी बहुत सारा ऐसा सोशल काम करती है। राबिया को आप संदेश न्यूज टीवी चैनल है उस पर आप देखेंगे, हमेशा कुछ ना कुछ डेली उसकी कुछ ना कुछ स्टोरी होती है, तो ऐसी राबिया जी वेलकम, बहुत अच्छा काम कर रही है, हमें फेमस करिए तो हमारे साथ हमें बताने फेमस करिए। थैंक यू सो मच। अभी मैं बुलाना चाहूंगी शीतल चौकसी जी, शीतल जी भी खुशहाल भाई ज्वेलर्स के ऑनर है और वो भी बहुत सारी ऐसी सोशल एक्टिविटीज करते हैं और खास करके एक्जोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल को 15-20 साल से सपोर्ट करते हैं, ऐसा बोल सकते हैं, हमेशा गिफ्ट स्पॉन्सर वो भी होते हैं हमेशा हमारे चैनल के लिए, तो ऐसी शीतल चौकसी जी। थैंक यू सो मच। अभी मैं बुलाना चाहूंगी वो भी फेमस पर्सनालिटी है, एंकर है और वॉइस
वॉइस एंकर भी है तृप्ति श्रॉफ। तृप्ति जी वेलकम। एंकर वॉइस ओवर आर्टिस्ट वॉइस एंड एसिंग ट्रेनर है तृप्ति जी श्रॉफ। दीक्षित जी जो भी वो भी एक डांसिंग क्षेत्र में उनका भी बड़ा नाम है, वैसे वो प्रोफेसर भी रह चुकी है ऐसी अवनीत्रा दीक्षित जी। और हमारे चैनल के जो भी प्रोग्राम होते हैं उनमें हमेशा वो एज अ ज्यूरी आते हैं, तो थैंक यू मैम आप यहाँ पे आए, थैंक यू सो मच। फिर से हीना पत्रावाला इंडिया न्यूज गुजरात की वो रिपोर्टर और एंकर है हीना पत्रावाला जी। एक वैचारिक क्रांति, वी नो द बेस्ट कॉन्सेप्ट नेशनल। अभी मैं आमंत्रित करती हूँ वैशाली गोहिल जी जो एक सिंगर है, बहुत ही फेमस सिंगर, पूरे सूरत में नहीं वो भी पूरे वर्ल्ड में सिंगिंग प्रोग्राम करती है और उनको आज मतलब पैर में उनका ऑपरेशन होने की वजह से वो नहीं आ पाई है, उनके भी आंख में उनकी मदर आई हुई है, तो वेलकम मैम प्लीज आइए। वैशाली गोहिल जी के मॉम है सो हम उनका सम्मान करते हैं। प्रेसिडेंट जेसीआई सूरत मेट्रो सखी एंड कॉर्पोरेटर भी है वो और मेरी अच्छी दोस्त भी है, वेलकम रूपल जी। ભલે ઓછા જણા છો પણ સૌને આઠમાની શુભકામનાઓ શું થઈ ગયું જે બેઠું છે તે સાંભળવા જ બેઠું છે સરને અને ખાસ કરીને યામિનીને ખૂબ ખૂબ અભિનંદન કે હર હંમેશા કંઈક ને કંઈક નવું કરે છે અને નવું કરવાની પ્રેરણા એને મળે છે। અઠવાડિયા પહેલાં તો એ હોસ્પિટલમાં હતી અને એટલે તું પણ હોસ્પિટલમાં જ હતી ને, એનું ગળું ખરાબ થઈ ગયેલું હતું તે છતાં પણ ખૂબ સુંદર આયોજન કર્યું છે, બધાને જે એવોર્ડ આપ્યા
અને એની સાથે જેટલા પણ લોકો જોડાયા છે, ખાસ કરીને મીડિયામાંથી પણ જ્યારે અમને જે બોલાવ્યા છે વૈશાલીબેનથી લઈને બધાને, તે ખૂબ આનંદની વાત છે. કારણ કે મીડિયા પણ આ કાપડી જ ભાગરૂપ છે, અને તું જ્યારે મીડિયાની સાથે કામ કરીને અહીંયા સુધી પહોંચી છે, તારી સ્ટ્રગલ લાઈફ મેં પણ જોઈ છે જેમ વૈશાલીબેને કીધું તેમ. અને સૌને ખૂબ ખૂબ અભિનંદન, ને ખાસ કરીને તમારો જે ચૂનો છે મારા મમ્મી પપ્પા ખુદ વાપરે છે, અને હું હંમેશા યામિનીના ત્યાંથી લઈ જાઉં છું, અને ખૂબ ફાયદો થયો છે તે બદલ આપને પણ ખૂબ ખૂબ અભિનંદન પાઠવું છું, અને આપની ખૂબ પ્રગતિ થાય અને આપ ખૂબ આગળ વધો તેવી શુભકામનાઓ છું. અને એટલું છે કે આની સાથે હંમેશા મનોજભાઈ હોય જ, એટલે પતિ પત્ની જ્યારે બે સાથે કામ કરતા હોય છે ને ત્યારે ખૂબ આનંદ થતો હોય છે, અને આ જ્યારે કોમ્પ્રોમાઇઝ બેઝ પર જે બંનેનું કામ થાય છે, અને બંને મારા ખાસ બહુ સારા મિત્ર છે, બંનેને ખૂબ ખૂબ અભિનંદન પાઠવું છું. ને અહીંયા જેટલા પણ હોલમાં બેઠા છે તે સૌને કાલે ભલે વુમેન્સ ડે છે, પણ આજે સૌને હેપી વુમેન્સ ડે, ભારત માતા કી જય, વંદે માતરમ. થેન્ક યુ રૂપલબેન, થેન્ક યુ સો મચ. અભી મેં બુલાના ચાહુંગી નીરૂ રસોગી જી, જો અભી અભી કુછ ટાઇટલ જીત કે આઈ હૈ, વો ક્યા જીત કે આઈ હૈ, હમ ઉનસે હી સુનેંગે. आपके बारे में नहीं बोला क्योंकि आप अभी अभी टाइटल कुछ जीत के आई है, तो आप ही बनाएंगे तो सबको अच्छा लगेगा. थैंक यू सो मच. हम तालियों से सम्मान और स्वागत करेंगे उनका. वेरी गुड इवनिंग एंड थैंक यू सो मच यामिनी जी एंड सिद्धांत जी, आप सबको हैप्पी वुमेंस डे. मेरा ये सफ़र लास्ट 22 मंथ्स पहले स्टार्ट हुआ था और मैं ग्रैनी भी हूँ. मीन्स 50 ईयर्स जब मेरे कंप्लीट हो गए थे उसके बाद मेरा ये सफ़र स्टार्ट हुआ, और मैंने ब्यूटी पेजेंट में उससे मैंने अपना जो मेरा एक सपना था उसमें मैंने ये स्टार्ट किया. 2018 मार्च में मैं गुजरात स्टेट में फर्स्ट रनर अप रही. उसके बाद लास्ट ईयर 2019 में मैं नेशनल लेवल की विनर हुई, एंड उसके बाद मुझे लगा कि क्यों ना मैं यूनिवर्स इंटरनेशनल भी करूं, तो उसके लिए भी मैं फिर यूरोप बुल्गारिया सोफिया में गई 2020 में, और मुझे टाइटल मिला ग्रैंडमा यूनिवर्स ग्लोब 2020. मैं फिजिकली फिट नहीं हूँ, उसके बाद भी मैंने बहुत हिम्मत से ये सब कुछ किया, और मेरा यही मानना है कि पंखों से कुछ नहीं होता है, हौसलों से उड़ान होती है. 50 के गुजर जाने का कोई गम नहीं कर रही हूँ मैं, क्योंकि जीवन की एक नई कहानी शुरू कर रही हूँ मैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच नीरू जी, आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड बहुत बहुत बधाई आपको. अभी मैं बुलाना चाहूँगी मोना कपूर जी, जो एडवोकेट है और जैसे हम बोलते हैं ग्राहक सुरक्षा के लिए बहुत कुछ वो करते हैं, मतलब लोगों के लिए करते हैं, और उनके बहुत सारे ऐसे लेख पेपर में आते हैं, और ज़्यादातर केसेस वो ऐसे केसेस में, मतलब उनका आगे से काम ऐसा होता है कि वो केस जीत ही जाते हैं. तो ऐसी ही हमारी मोना कपूर जी. सेल्फ डिफेंस के ट्रेनिंग
क्लास चलाती है। आज हमारे यहाँ सेल्फ डिफेंस बहुत ही ज़रूरी है, सो अलग अलग ऐसे स्कूल्स में वो ट्रेनिंग देती है, सिखाती है, ऐसी ही श्री चंदा भाई जी। हेलो, सिर्फ बहुत कम लोग हैं लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगी कि ब्यूटी पे हम ध्यान देते हैं, हम हमारे मेकअप्स पे ध्यान देते हैं, हमारे खाने पीने पे भी ध्यान देते हैं, थोड़ा सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग पे हम थोड़ा बहुत जोर दें तो शायद हमारे साथ जो आज बेटियों के साथ जो महिलाओं के साथ जो गड़बड़ हो रही है रास्तों पे उससे हम बच सकते हैं। सो प्लीज़ आपके जो रिलेशन में है या आप खुद हैं, किसी भी एज की कोई लिमिट नहीं है। अभी ये मैम का जो प्रोफाइल देखा, एज कोई लिमिट नहीं होती, इट कैन स्टार्ट एट एनी टाइम, सो देर इज़ नेवर टू लेट एंड वी कैन स्टार्ट एट एनी टाइम। थैंक यू। इसका होमो इंटरनेशनल है हमारी इंस्टीट्यूशन एंड यू कैन डेफिनेटली कम। यामिनी जी बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं और हम बहुत अच्छी तरीके से बहुत बार मिल चुके हैं। थैंक यू जी। थैंक यू मैम, आज सेल्फ डिफेंस बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं भी आपके पास एक क्लास जरूर करूँगी। थैंक यू। अभी जो जिनको मैं बुलाने चाह रही हूँ वो है केनाली ठक्कर जी। केनाली ठक्कर जी, ये माइक्रोबायोलॉजी उन्होंने की हुई है और क्वालिटी इंश्योरेंस वो है, और वैसे सिद्धांत लाइन में उन्होंने लैब टेक्नीशियन का भी काम किया हुआ है। पूरा जो ये चूने का जो है बॉटल, उसको मतलब टेस्टिंग वगैरह आप शायद करती है, तो थोड़ा सा बताए ना प्लीज़। हैप्पी वुमेंस डे टू एवरीवन। आई एम माइक्रोबायोलॉजी एंड आई एम हैंडलिंग दिस प्रोडक्ट। इट्स अ यूनिक प्रोडक्ट इन एंटायर इंडिया। एक्चुअली वी आर लॉन्चिंग फर्स्ट टाइम इन इंडिया, सो यू ऑल मस्ट ट्राई दिस प्रोडक्ट एंड जस्ट ट्राई इट। थैंक यू। इसका मतलब दो बूंद हर रोज सुबह उठ के गर्म पानी में दो बूंद पियो और अपनी हेल्थ अच्छी रखो, ऐसा है। अभी मैं बुलाना चाहूँगी पीना ठक्कर जी, जो हमारे चैनल की प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर है। पीना ठक्कर जी हमारे चैनल की प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर है और बहुत सारे ऐसे सोशल काम वो भी करती है, तो पीना ठक्कर जी। अभी आप लोग सब बैठिए थोड़े से ही, बाकी है प्रोग्राम में अभी, तो प्लीज 5-10 मिनट के लिए आप वेट करिए। अभी मैं बुलाना चाहूंगी डॉक्टर अनीता शाह जी, जो गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर है, और उन वो अभी आए नहीं है लेकिन उनके बिया अपने जो भी आए हैं प्लीज आ जाइए। सिद्धांत लाइव एंड एग्जीक्यूटिव वेब मीडिया डिजिटल चैनल प्रेजेंट्स नारी गौरव सम्मान विश्व महिला दिवस पर एक कार्यक्रम हमने आयोजित किया है, इंटरनेशनल वुमेंस डे 2020, और सभी महिलाओं को हैप्पी वुमेंस डे। अभी बुलाना चाहूंगी पल्लवी सुखड़िया जी, जो हमारे चैनल की एग्जीक्यूटिव है और ब्यूटीशियन है। सफलता की कोई दौड़ नहीं है, नर नारी में ये होड़ नहीं है।
डिजिटल चैनल की पब्लिक रिलेशन ऑफिसर है, जो ऐसे इवेंट्स हमारे होते हैं तब ये सब ऐसे ही हमेशा रात को, कल भी हमने रात 3 बजे तक काम किया है, रात 2 बजे तक चैनल पर बैठ के, तो ये सब पूरा मेरा स्टाफ, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उनको भी सम्मानित करूँ। तो ऐसी हमारी दीप्ति सूर्यवाला जी। ये तो मेरी आसी के वो ही ले गई। अरे बाप रे, ये जो है प्रीति सिंगानिया, जो इंटीरियर डिजाइनर है, बट वो मेरी आसी के, मतलब मेरी बहुत बड़ी बिग फैन है, हमें सब जो डार्लिंग करके बुलाती है वो, तो ऐसी मेरी प्रीति सिंगानिया मुझे बोलती है कि मेरे साथ कॉफी पे चल, कॉफी पीने चल, साइबर में चल, ऐसा मेरे को बोलती है, हर टाइम फोन करती है। तो देखो ऐसा है, थैंक यू। बहुत बातों से भी, एंड मेरा एक सपना है कि हम लोग एक्चुअली 4 सिस्टर्स हैं, 4 सिस्टर्स। तो हमेशा मैंने एक ही बचपन से बात सुनी है कि दिन भर ना लड़के लड़के क्यों नहीं होते हैं, बेटा होता तो ऐसा होता, बेटा होता तो हमारा नाम रोशन करता। तो बस एक यही सपना लेकर मैं आगे बढ़ी हूँ कि बेटियाँ कर सकती है मम्मी, बेटे की भी ऐसी ज़रूरत नहीं है, बेटियाँ कैन डू। एंड आप अभी कभी भी आप है ना मिस प्रोत्साहित करेंगे, आज इसने मुझे प्रोत्साहित किया कि तू आ प्रीति, एक बार तो तू आ। मैं हमेशा खाली एक ही ड्रीम है मेरा कि मुझे मेरे माँ बाप का नाम रोशन करना है, खाली एक ये चीज़ साबित करनी है कि माँ बाप है ना बेटा है ना हमेशा क्यों मांगते हैं। हम चारों बेटियाँ हैं, हम लोग विदा हो गई इसीलिए, आपके पास बेटा नहीं है इसीलिए। आज मैं एक बहू हूँ, एक माँ हूँ और एक है ना एक फ्रेंड हूँ, लेकिन आज मुझे इतने सारे सपोर्ट, आज मैं 15 साल मैंने है ना खुद ही है ना मीन्स एज अ हाउस वाइफ जिया, उसके बाद मैं निकली हूँ बाहर। आज मुझे लेकिन आज 5-6 साल से अकेली मैं कर रही हूँ इंटर डिज़ाइनिंग, और आज श्याम मंदिर का इंटीरियर्स भी कर रही हूँ मैं, और जैसे आपने देखा होगा नैतिक का क्या नाम है ये रिश्ता क्या कहलाता है, उनका भी मैं शोरूम डिज़ाइन कर रही हूँ, उनका रूट्स एंड विंग्स के नाम से है शोरूम, और काफ़ी है ना मीन्स अपॉर्चुनिटी मुझे मिली है जामनगर में, अभी धर्मशाला खाटू श्याम जी में भी मैं डिज़ाइन कर रही हूँ। मीन्स मुझे ये लग रहा है कि कॉमनली खाली मैं बढ़ती जाऊँ, आगे बढ़ती जाऊँ, पता नहीं मुझे सफ़र कब कहाँ पे कैसा होगा, लेकिन काफ़ी ऐसी प्रॉब्लम्स आती है कभी कभी साइड से मुझे है ना 15 जैसे कि रात के मेरा लिमिटेशन है 7-7:30 ओनली वीकेंड वॉक बिकॉज आई एम ए हाउस वाइफ ऑल्सो, तो मुझे जाके खाना बनाना पड़ता है, एवरीथिंग आई हैव टू डू। तो फिर मुझे 8 बजते मुझे ये लगता है यार मैं अभी एक क्लाइंट को संभालूं या फिर घर की वो बेल पीछे रिंग कर रही है, तो जाती तो कभी कभार सपोर्ट्स मिलते हैं, नहीं भी मिलते हैं, तो कभी कभार हमको रोना भी आता है कि यार कहाँ हम फंस गए, कहाँ मैं बाहर निकल गई एक सपना लेकर, लेकिन फिर वापस से स्टार्टअप करते हैं, यार नहीं कुछ तो करना है, बताना है कि हम सब कुछ कर सकते हैं, कहीं पर रुकना नहीं है मुझे, मुझे बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है, जब तक बढ़ना है जब तक मेरी माँ का नाम मैं सुनहरे अक्षरों से नहीं लिख पाता। थैंक यू सो मच प्रीति, थैंक यू। तो ऐसे ही आज हमारा ये वुमेंस डे का जो कार्यक्रम था वो हम यहाँ पे अब समाप्त कर रहे हैं। लास्ट में वापस एक बार सबको हैप्पी वुमेंस डे, और आप अगर जो और हमारे देश की महिलाओं को कुछ संदेश देना चाहती है, कुछ मैसेज देना चाहती है, तो हमारे एक्सोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल के मैसेंजर में या कमेंट बॉक्स में आप मैसेज लिख सकते हैं, और हमें फॉलो करिए
यामिनी सुखड़िया, मुझे भी फॉलो करिए, मुझे टैग करिएगा और एक्सोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल गूगल पे सर्च करिए, सभी सोशल साइट्स उसमें आ जाएगी और खास करके यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के को क्लिक करिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक करिए, वेबसाइट विजिट करिएगा और हमारे साथ हमेशा जुड़े रहिए। तो थैंक यू सो मच सभी महिलाओं को वापस एक बार थैंक यू सो मच, इच्छा इतना अच्छा हमारा प्रोग्राम में आप सब आए और हमारे प्रोग्राम को सवारा, थैंक यू सो मच, थैंक यू।